So in this video, I'll continue with differentiation topic. I'm assuming that you have already seen the first two videos on differentiation. So here, you know, I'll continue with some more questions, more practice on differentiation. So I'll start with this question, like we have to differentiate this kind of function. See, y equals to x to the power x. There's a base, there's a function of x. In the power also there is a function of x. Then how you can differentiate this function? So all the formulas I gave you in the first, you know, class, first video, so there, you know, there's no formula directly differentiate this when base is a function of x and power is also a function of x. Haan, agar aisa hoga, base is e and power is some function fx, then we can differentiate this. Or if base is a, then also we can differentiate this. But if base is function of x and power is function of x, then we cannot differentiate this directly. So what we need to do is, we can, there are two ways you can approach this question. Ya to aap iska log lenge dono side ka, or phir differentiate karenge. Karke dekhte hain, isko hum log leke differentiate karke dekhte hain. Maine log le liya, aur log ka base kya usse koi farak nahi padta, to main base ko e maan raha hu. अगर e मान रहा हूँ तो मैं अगर e है तो मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है, अंडरस्टूड है, बेस e होगा. सो बेस इज e, सो ईजीएस्ट इज e इक्वल्स टू लॉग ऑफ दिस. सो इट इज x पावर विल आई विल टेक लॉग ऑफ दिस, देन x विल कम आउट, इट बिकम्स लॉग ऑफ x, राइट? और यू कैन, सो इट इज लाइक दिस, x लॉग ऑफ x टू द पावर x, देन यू नो पावर वी कैन ब्रिंग आउट. सो इट इज x टाइम्स लॉग x, एंड नाउ वी कैन डिफ्रेंशिएट. Now we can differentiate this. Derivative of log x, derivative of log y is, you know, you differentiate this with respect to x. So we keep a hand on this, you know, as we discuss in the chain rule. So derivative of log is 1 by, you know, the packet, 1 by packet, so 1 by y. And then we need to multiply with derivative of y with respect to x, because we have taken y as a packet, so we'll have to multiply with derivative of y, dy by dx. On this side, we have to apply product rule because we have x log x. So we differentiate x first, taking log x constant, and then we differentiate, you know, log x, derivative is 1 by x, taking x constant. Then we cancel this with this. So we got this derivative, dy by dx equals to 1 plus log x, or you can write ln x, it's the same thing, multiplied with y, and then we can replace the value of y as x to the power x. So this is how we can differentiate this. So we take log and then we differentiate both the sides. Alternately, what you can do, right? So this is alternate approach is something which I prefer. So what you do, you know, let's see, you know, before I start alternate approach, pehle aapko main ek result hai jo aapko pata hi hoga ki jaise koi mera m hai, how I can write m? I can write m as power of some value. M I can shift right in the power. How I can write m? M I can write as a power of e or any other number which should be positive number, not equal to zero. मैंने e लिया है. M को ऐसे लिख सकता हूँ मैं e की power में. अगर मैं e की power में लिख रहा हूँ तो log लेके जाएगा वो. Log of, you know, m on base e. So both the sides are equal. This is a way of writing. M को हमने power पे shift कर दिया. अब अगर आपको देखना है दोनों कैसे सेम है, दोनों साइड का लॉग ले लो ऑन बेस ई, तो इसका मैंने लॉग लिया देखने के लिए, दोनों सेम है, लॉग ऑफ एम ऑन बेस ई हो जाएगा लेफ्ट साइड, और राइट साइड पे भी इसका लॉग लेंगे तो इसका लॉग लेने से जो पावर है वो न्यूमरेटर में आ जाएगी. सो आ जाएगा लॉग ऑफ एम ऑन बेस ई, और यहाँ पर आ जाएगा लॉग ऑफ ई विच इज़ वन, लॉग ऑफ ई ऑन बेस ई इज़ वन. सो इट्स द सेम थिंग, दोनों एक ही बात है ये. तो ये अपने रूल बहुत काम का रिजल्ट है ये, कि किसी भी एक्सप्रेशन को आप पावर में लिख सकते हैं किसी भी नंबर के, किसी भी और एक्सप्रेशन के नंबर के, बट जब वो पावर में जाएगा तो लॉग होके जाएगा. तो जैसे मेरे को x है, x को मुझे e की पावर में लिखना है, तो e टू द पावर ln, जो ये बेस है उसी बेस पे मुझे लॉग लेना है x का. सो इट इज सेम थिंग, बोथ ऑफ देम आर इक्वल, x इक्वल टू e टू द पावर ln x, एंड यू कैन टेक लॉग एंड चेक बोथ ऑफ देम आर इक्वल. सो विल कम बैक टू दिस, यू नो, रिजल्ट. Now we have to, so what we can do to differentiate this, we can write x to the power x like this, x to the power x, we can write it like this. I can write e ki power mein likha maine ln x to the power x. So just the same thing I told you just now, x to the power x ko e ki power mein likh liya, aur e ki power mein jayega to ln ho ke jayega. Then I can shift this x out. So I can write this
एज वाई इक्वल्स टू ई टू द पावर एक्स एल एन एक्स. तो ये ऐसे समझो कि हमने लॉग भी लिया और साथ में एंटी लॉग भी ले लिया, राइट. तो दोनों साथ में एक साथ हो गए, ऐसे ई की पावर में लिख लिया. सो दिस इज एक्स टू द पावर एक्स रिटन इन डिफरेंट फॉर्म. नाउ वी डिफरेंशिएट दिस यूजिंग चेन रूल. सो डेरिवेटिव ऑफ दिस एक्सप्रेशन, सो इसको हमने पैकेट लिया, सो इट इज ई टू द पावर पैकेट. डेरिवेटिव ई टू द पावर पैकेट इज ई टू द पावर पैकेट, सेम रहता है. और देन वी हैव टू मल्टीप्लाई विद डेरिवेटिव ऑफ दिस पैकेट. टू मल्टीप्लाई विद डेरिवेटिव ऑफ दिस पैकेट, यू नो वी अप्लाई प्रोडक्ट रूल. डेरिवेटिव एक्स इज वन, टेकिंग एल एन एक्स कॉन्स्टेंट. डेरिवेटिव एल एन एक्स इज वन बाय एक्स, टेकिंग एक्स कॉन्स्टेंट. कैंसिल हो गया, इट इज वन प्लस एल एन एक्स. तो वहीं पे आ गए देखो, अब ई टू द पावर और ई टू द पावर एक्स एल एन एक्स है, इसको वापस मैं एक्स टू द पावर एक्स लिख सकता हूँ जैसे पहले लिखा था. इसको मैंने ऐसे ही, इसी को तो ऐसे लिखा था, वापस मैंने यहाँ पे इसको ऐसे रिप्लेस कर दिया. और ये है वन प्लस एल एन एक्स. सो देर आर टू वेज टू डिफरेंशिएट सच काइंड ऑफ फंक्शन वेयर बेस इज फंक्शन ऑफ एक्स एंड पावर इज फंक्शन ऑफ एक्स. द फर्स्ट मैथड वी सॉ इज बाई टेकिंग लॉग ऑफ दिस एंड देन डिफरेंशिएटिंग बोथ द साइड्स. अदर मैथड वी सॉ इज ऑलमोस्ट सिमिलर, ओनली थिंग इज वी नॉट टेकिंग लॉग ऑफ बोथ द साइड्स, वी यूजिंग दिस फॉर्मूला वेयर वी कैन राइट एनी एक्सप्रेशन एज अ पावर ऑफ सम नंबर, राइट, सम अदर एक्सप्रेशन ऑफ सम नंबर. सो हमने एक्स टू द पावर एक्स को ई की पावर में लिख लिया. जब ई की पावर में गया तो इस तरह से चला गया वो, right? And then we differentiate this using chain rule. Now I'll you know this is something needs a little bit more practice, so I'll solve another example based on this, you know. So next question we'll solve on the same approach is derivative of x to the power sine x. So one option I told you, you can take log of both the sides and differentiate, but lekin main dusri approach follow karunga. So to differentiate this I write this as, you know, differentiate bhi karte hain. Before that I write this as e to the power ln x to the power sin x. Ek step mein karte hain, ln x to the power sin x and sin x will come out when I write. Ek bar aur likh ke agar ye dekho aap aise maine likha hai to isko mujhe likhne ki zarurat nahi thi. Sin x ko mujhe seedha ek step mein bahar leke aa jana chahiye tha, ye zarurat nahi thi likhne ki. So d by dx of derivative of e to the power sin x into ln x. So this we have to differentiate. To differentiate this, you know, derivative of e to the power packet, same as e to the power packet, multiplied with derivative of packet. And derivative of packet means we have to apply product rule because it's a multiplication of two functions. Sine ka derivative cos x, taking ln x constant. Then derivative of ln x lena hai, taking sin x constant. And derivative of ln x is 1 by x. ये डेरिवेटिव हो गया. बाकी इसके बाद सिंप्लीफाई कर लेंगे डिपेंडिंग अपॉन हमें किस क्वेश्चन में हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं, किस तरह का क्वेश्चन है वो, या चॉइसेस किस तरह से हैं. देन विल सिंप्लीफाई दिस फर्दर. नाउ आई टेक अनदर एग्जांपल द सेम पैटर्न. दिस टाइम वी हैव टू डिफरेंशिएट डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स टू द पावर कॉस एक्स. सेम काइंड ऑफ क्वेश्चन फिर हमने सेम करना है. इसको मुझे ई की पावर में लिखना है, ई टू द पावर log log to the power cos x है. तो मेरा cos x तो बाहर आ गया, रह गया log. उसको मैं ln लिख लेता हूँ, log भी लिख सकता हूँ, ln भी लिख सकता हूँ मैं, क्योंकि बेस ही है. और यहाँ भी log x है, ln ln x हो गया. अब देखिए, राइट, कि मैं यहाँ पे मुझे, मैंने इसको e की पावर में लिखा है, e टू द पावर ln log log x टू द पावर cos x. अगर नहीं समझ आया तो मैं लिख के दिखा रहा हूँ यहाँ पे. और ये cos x मेरा गया बाहर, रह गया क्या, एल एन लॉग एक्स विच इज सेम एज एल एन एल एन एक्स और लॉग लॉग एक्स. एल एन एंड लॉग आर सेम, ये एक्सप्रेशन आ गया. अब इसको डिफरेंशिएट करना है तो दो ही स्टेप हैं इसके अंदर. इसको डिफरेंशिएट करना है तो मुझे पहले ई टू द पावर पैकेट है, डेरिवेटिव ई टू द पावर पैकेट इज ई टू द पावर पैकेट कॉस एक्स एल एन एक्स मल्टीप्लाइड विद डेरिवेटिव ऑफ दिस पैकेट. इसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है, अगेन प्रोडक्ट रूट. डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स इज माइनस साइन एक्स, टेकिंग एल एन ln x constant. Then I take cos x constant and differentiate ln ln x. तो यहाँ पर मुझे फिर वही चेन रूल लगाना है इसके अंदर. ये पैकेट ला माना मैंने, तो ln पैकेट का डेरीवेटिव क्या है, वन बाय पैकेट एंड देन मल्टीप्लाई विद डेरीवेटिव ऑफ पैकेट मीन्स मल्टीप्लाई विद डेरीवेटिव ऑफ ln x दैट इज वन बाय एक्स. ये प्रोडक्ट रूल लगा, डेरीवेटिव ऑफ cos इज माइनस साइन, टेकिंग ln ln x constant, then taking cos x constant, we differentiate ln ln x. ln ln x कैसे, पैकेट लेके एल एन एक्स को. सो डेरिवेटिव वन एल एन पैकेट इज वन बाय पैकेट मल्टीप्लाई विद डेरिवेटिव ऑफ पैकेट दैट इज वन बाय एक्स. नाउ आई टेक वन मोर एग्जांपल ऑन दिस
d by derivative of d by dx of x to the power x to the power x. So थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है इसमें क्योंकि तीन लेवल हो गए, दो की जगह तीन लेवल है. So maybe you're not able to see this, so let me write this little down, bring it down. So this example, we are differentiating, we are taking derivative of x to the power x to the power x. So there are three levels in this question, the approach is same. So हमारा focus देखिए क्या है, इसको मुझे e की power में लिखना है, जो भी हम discuss कर रहे हैं. e की power में लिखा मैंने, तो यहाँ से इसके हो गया derivative of d by dx of e to the power ln, पूरा लिख रहा हूँ अभी मैं, x to the power x to the power x, ये है राइट. तो यहाँ पे ln x और उसकी पावर में x to the power x, ऐसे देखना है आपने, ln x और x, x की पावर में x to the power x है, तो ये x to the power x आपका बेस में आ जाएगा. सो दिस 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 बिकम्स यू नो d by dx ऑफ e to the power x to the power x into ln x, ये राइट. Now we'll differentiate this. But before we differentiate this, what we can do, we'll make some space here. So before I differentiate this d by dx of, what I can do, I can again write this x to the power x in the same form, क्योंकि मुझे इसको differentiate करना पड़ेगा. तो मैंने इसको क्या किया है, x to the power x को before I differentiate e to the power, इसको लिखा मैंने e to the power right x ln x, वो पहले हम देख चुके हैं कैसे x to the power x को लिखना है हमने शुरू में. So e to the power x ln x हो गया into ln x, इसको differentiate करना है. Now we start differentiating this. So to differentiate this, see, this is the packet on the power of e. So e to the power packet, same derivative of e to the power packet is e to the power packet, e to the power x ln x, e to the power, e to the power x ln x into ln x, right, multiplied with the derivative of this packet. I'll write here, to multiply with the, to differentiate this, we have to apply product rule. Derivative of ln x is 1 by x, right, taking e to the power x ln x constant, then take ln x constant, take ln x constant, multiply with derivative of e to the power x ln x, and this is, you know, e to the power packet ka derivative hai, e to the power packet multiplied with derivative of x ln x, wo bhi humne pehle nikala tha, main usko bhi likh raha hu seedha, wo humne pehle nikala tha 1 plus ln x tha, wo maine use kar liya. तो ये एक्सप्रेशन मेरा पूरा डेरिवेटिव से आया है, ये इसको एज इट इज़ मैंने यहाँ पे लिख लिया, तो ये आ गया. और इसको ये शुरू का एक्सप्रेशन ही था जिसको हमने ऐसे लिखा था, ई टू द पावर एक्स, यहाँ पे लिखा ई टू द पावर एक्स, ई टू द पावर, ई टू द पावर एक्स एल एन एक्स इंटू एल एन एक्स. तो लास्ट स्टेप में इसको वापस हम क्या कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं एक्स टू द पावर एक्स टू द पावर एक्स, इसी को हमने फॉर्म में लिखा था शुरू में. तो अगेन इसको मैं रिप्लेस करता हूँ, सेम यहाँ पे मैं ई टू द पावर x ln x को मिले वापस लिख सकता हूँ x टू द पावर x ln x, फिर मैंने इसको लिख लिया x टू द पावर x 1 प्लस ln x. तो वो आपको फॉर्म को देखना पड़ेगा कि किस फॉर्म में आंसर है. तो मैं क्विकली एक बार इस क्वेश्चन के स्टेप्स को दोबारा मैं एक बार इटरेट कर रहा हूँ. मैं ये देखिए यहाँ पे मुझे डिफ्रेंशिएट करना है x टू द पावर x टू द पावर x है, तीन लेवल हैं इसके अंदर. तो मैंने इसको लिखा एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, e की पावर में भेज दिया सब कुछ, जब e की पावर ने भेजा है तो लॉग लेके जाता है वो. जब लॉग लिया तो ये जो पावर थी कि ये देखो ये जो पावर थी x टू द पावर x, ये मेरी यहाँ पे बेस में आ गई. सो ये इसको डिफरेंशिएट करना है, तो वही e, इसको डिफरेंशिएट करने के लिए हमारा वही तरीका है. आप देखिए कि e की पावर में ये एक्सप्रेशन है e टू द पावर पैकेट है, तो डेरिवेटिव e टू द पावर पैकेट इज e टू द पावर पैकेट इनटू डेरिवेटिव ऑफ दिस पैकेट. तो वही मैंने लिखा है कि डेरिवेटिव ऑफ दिस क्या है, ये पूरा e टू द पावर दिस सेम रहेगा इनटू डेरिवेटिव ऑफ द पैकेट. और डेरिवेटिव ऑफ पैकेट मत लेने का मतलब मुझे इसका डेरिवेटिव लेना x टू द पावर x इनटू ln x है. तो उसके लिए हमने x टू द पावर x को पहले लिख भी लिया e टू द पावर x ln x, इस फॉर्म में लिख लिया पहले मैंने इसको, फिर हमने डिफरेंशिएट किया, फिर हमने डिफरेंशिएट किया, एज इट इज सेम एक्सप्रेशन आ गया ये e टू द पावर पैकेट. फिर हमने पैकेट का डेरिवेटिव मैंने यहाँ दिखाया, पैकेट का डेरिवेटिव का मतलब है मुझे प्रोडक्ट रूल लगाना है. डेरिवेटिव डेरिवेटिव ln x इज 1 बाय x राइट, दैट इज दिस, टेकिंग दिस एक्सप्रेशन कॉन्स्टेंट, देन टेकिंग ln x कॉन्स्टेंट, आई हैव डिफरेंशिएटेड दिस यूजिंग यू नो अगेन
डेरिवेटिव ई टू द पावर पैकेट मल्टीपल डेरिवेटिव ऑफ दिस पैकेट. तो ये थोड़ा सा मतलब प्रैक्टिस वाला है, तो अपने अगर आपको समझ आया तो यू शुड बी एबल टू डू दिस क्वेश्चन. ट्राई टू प्रैक्टिस दिस योर सेल्फ एंड सी वेदर यू कैन डू और नॉट. सो यू कैन डू दिस क्वेश्चन लाइक दिस ऑल्सो योर प्रेफरेंस. लॉग लेके भी कर सकते हैं. मैं दोबारा क्वेश्चन को लॉग लेके कर रहा हूँ. देखो वाई इक्वल्स टू एक्स टू द पावर एक्स टू द पावर एक्स. लेट्स टेक लॉग ऑफ बोथ द साइड्स. सो दिस बिकम्स लॉग ऑफ वाई एंड वेन वी टेक लॉग ऑफ दिस इट बिकम्स लॉग ऑफ एक्स टू द पावर एक्स टू द पावर एक्स. इन नेक्स्ट स्टेप दिस इज द पावर ऑफ द यू नो x. दिस इज द पावर ऑफ द क्वान्टिटी इन साइड द लॉग इज x एंड दिस इज द पावर ऑफ दिस x. ये मेरा बाहर आ गया है यहाँ पे. ये आ गया x टू द पावर x इन टू एल एन लॉग एक्स है. एल एन एक्स है कैसे भी लिख सकते हैं विच एवर यू प्रेफर लॉग x लॉग y. अब यहाँ पे भी आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं लेकिन अभी भी x की पावर x है तो मैं फिर लॉग लेना पड़ेगा एक बार. फिर दोबारा लॉग लिया तो लेफ्ट हैंड साइड पे हो गया लॉग ऑफ लॉग y और इस साइड पे हमने लॉग लिया तो फॉर्मूला लगाएंगे हम लॉग ए बी का. लॉग ए बी इज लॉग ए प्लस लॉग बी. तो ये आ गया लॉग ऑफ एक्स टू द पावर एक्स. राइट दिस इज सपोज आपका ए है और ये बी है तो मैंने इसका लॉग लिया है तो लॉग ए बी है. ये लॉग ए बी इज लॉग ए प्लस लॉग बी लॉग ऑफ राइट लॉग एक्स. ये नाउ हियर आई दिस आई कैन राइट एज आई एक्स आई ब्रिंग इट आउट एक्स एल एन एक्स और x log x so whichever you want to write. So when you write ln x ln so it's less to write. एक letter आपने कब लिखा है तो जो आपकी practice है वैसे. तो ये आप देखिए ये भी ln ये भी ln by. तो ये मेरा दो बार log लेके expression आ गया. इसको हम differentiate कर लेते हैं. तो अगर आपको ऐसे लग रहा है easy तो ऐसे कर लीजिए. तो इसको जब differentiate कर रहे हैं तो फिर हम वही log ये packet है मेरा. log packet का derivative 1 by packet 1 by ln y. फिर मुझे इसको पैकेट माना एल एन वाई को इसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है. इसका डेरिवेटिव क्या है वन बाय वाई और फिर वाई के डेरिवेटिव से ही मल्टीप्लाई करना है दैट इज डी वाई बाई डी एक्स क्योंकि हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स डिफरेंशिएट कर रहे हैं. तो ये मेरा डेरिवेटिव लेफ्ट साइड का आया है. दिस इज पैकेट नो वन बाय पैकेट देन इसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई किया फिर फाइनली वाई के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई किया चेन रूल जो हमने यू नो वीडियो सेकेंड वीडियो में देखा था. अब इसको डिफरेंशिएट करना है प्रोडक्ट रूल एक्स का डेरिवेटिव वन टेकिंग एल एन एक्स कॉन्स्टेंट राइट देन ln x का डेरिवेटिव 1 बाय x टेकिंग x कॉन्स्टेंट प्रोडक्ट रूल लगाया है यहाँ पे. देन वी हैव डिफरेंशिएट दिस चेन रूल ln x पैकेट है ln पैकेट का डेरिवेटिव 1 बाय पैकेट इनटू डेरिवेटिव ऑफ पैकेट इनटू डेरिवेटिव ऑफ ln x दैट इज 1 बाय x. देन यू नो यहाँ पे फिर मैं ये आने के बाद डेरिवेटिव मेरा इधर ही छोड़ दिया मैंने बाकी सबको मैं डिनोमिनेटर में ले आऊँगा. अगेन डिपेंड करता है कि किस तरह का एक्सप्रेशन है आपका या ये वन बाय वाई है डिनोमिनेटर में आके वापस न्यूमरेटर में ही चला जाएगा तो ये यहाँ से हटके इधर आ जाएगा मल्टीप्लाई विद वाई इंटू एल एन वाई. वाई क्या है मेरा एक्स टू द पावर एक्स है और एल एन वाई क्या है इसका इसका लॉग लेना है. एल एन वाई मैंने यहाँ पहले लिया था ये था एल एन वाई इसको रिप्लेस कर देंगे एक्स टू द पावर एक्स इंटू लॉग एक्स. So if it is comfortable doing like this, taking log two times, you can follow this approach.